मुझे हर रोज़ लोग कमेंट करते हैं कि भाई आप लैपटॉप की रैम लगाना सिखाओ, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हमारी DDR3 की 4 GB की रैम है। अब इसको इस मदरबोर्ड में लगाना है तो कैसे लगा सकते हैं। एक रैम तो ऑलरेडी यहाँ लगी हुई है, दूसरी रैम यहाँ लगाते हैं। इसके ऊपर मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसके ऊपर DDR3L, मतलब इसके अंदर DDR3 की रैम लगेगी। तो इसको कैसे लगाते हैं, सबसे पहले आपको इसके जो स्लॉट होते हैं मैच करने हैं। जैसे इसका ये स्लॉट और ये स्लॉट आपको मैच करना है। इसके बाद आपको ये रैम इस तरीके से लेनी है, यहाँ पर रखनी है। आपको धीरे से रखनी है क्योंकि मेरा हाथ क्या एक वीडियो बनाने में बिजी है, इसके लिए क्या है थोड़ा टाइम लगेगा। आपको इस तरीके से रैम रखनी है, रैम रख दी। अब इसके बाद आपको प्रेस करना है और नीचे हल्का दबा देना है। इस तरीके से आप अपने लैपटॉप के अंदर रैम लगा सकते हो, किसी भी लैपटॉप में, चाहे DDR4 या DDR3 हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करना।